अगर मैं आपको ये कहूं कि आपको अपना तकिया फ्रिज के ऊपर रख देना है, उसके बाद आपकी चांदी ही चांदी। अरे अरे, ये मैं नहीं कह रहा, बल्कि दूसरी कंट्रीज की गवर्नमेंट ने 29 मई को पुट अ पिलो ऑन द फ्रिज डे, मतलब फ्रिज पर तकिया रखो डे डिक्लेयर किया है, और दूसरी कंट्रीज में यह सेलिब्रेट किया जाता है। एक्चुअली इस अजीब व गरीब फेस्टिवल की जड़ 19th सेंचुरी की शुरुआत में रखी गई, क्योंकि उस वक्त लोगों के पास रेफ्रिजरेटर तो होते ही नहीं थे। इसके बजाय वो एक कपड़े का टुकड़ा लटका देते थे, ऐसा सोचकर कि ऐसा करने से घर में अच्छा लक, हैप्पीनेस और बहुत सारा पैसा आएगा। लेकिन टाइम के साथ साथ इस ट्रेडिशन को भी खत्म कर दिया गया। लेकिन आज भी दुनिया भर में कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जो 29 मई को अपने फ्रिज के ऊपर तकिया रखते हैं। अब भाई उन्हें कौन समझाए, लेकिन आप मत रखना, नहीं तो आपको लोग पागल समझेंगे।